आज मैं साइंस का एक्सपेरिमेंट केमिकल रिएक्शन परफॉर्म करूंगा। मैग्नीशियम रिबन को हम HCl के साथ रिएक्ट करवाएंगे। इसके लिए लिया है मैंने मैग्नीशियम रिबन। इस मैग्नीशियम रिबन के मैंने छोटे छोटे पीस बना लिए हैं। अब इन पीसीज को मैं डाल देता हूं टेस्ट ट्यूब में। अब इस टेस्ट ट्यूब में मैं डालूंगा HCl हाइड्रोक्लोरिक एसिड। जैसे टेस्ट ट्यूब में HCl जाएगा वैसे ही केमिकल रिएक्शन होना शुरू हो जाएगा और एक गैस निकलनी शुरू हो चुकी है। ये गैस है हाइड्रोजन गैस। इसको चेक करते हैं कैंडल से। देखो एक साउंड प्रोड्यूस होगी। दिस साउंड इज द पॉपिंग साउंड।